नहीं पता, एक बात पता चली, नई वाली बात पता चली। मुझे लगता था कि ये जो लाइट है, ये वाला लाइट, ये हमेशा जलते रहता है, लेकिन आज मुझे माननीय सम्मान्य अंश नामदेव द्वारा एक अच्छी अनोखी बात पता चली कि मुझे लगता था कि फ्रिज के अंदर लाइट हमेशा जलते रहता है, लेकिन अंश भैया द्वारा माननीय सम्मान्य श्री अंश नामदेव पंडित, उन्होंने बताया कि ये जो बटन है, ये जो ऐसे जैसे अपन फ्रिज बंद करते हैं, तो बटन ऐसा बंद होता है, जैसे अपने आप बंद हो जाता है, लाइट 24 घंटे नहीं चलते रहता है। ओह माय गॉड, ऐसा हो जाता है जैसे अपन ने बंद दबाया, बंद चालू, बंद चालू, बंद चालू। ओह माय गॉड भाई साहब, ओ भाई साहब, जैसे अपन ने मुझे लगता था कि अंदर अभी भी चालू है लाइट, लेकिन जैसे ही अंश भैया ने मुझे पता बताया ये चालू, बंद चालू।